وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد چوتھی حدیث انسان کی تخلیق اور اس کی تقدیر سے متعلق ہے. یہ حدیث اصل ہے مسئلہ تقدیر میں. عن ابی عبد الرحمن عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه أربعين يوما نطفة. أبو عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں تھوڑا سا کم کرتے ہیں اس کو تھوڑا سا کم کہ ہم سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کی اور آپ الصادق المصدوق ہیں سچے جن کی تصدیق خود اللہ نے کی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ تم میں سے ہر ایک کا معاملہ یہ ہے کہ اس کی ماں کے بطن میں اس کی ماں کے پیٹ میں اس کو جمع کیا جاتا ہے بنایا جاتا ہے اس کا ڈھانچہ مکمل کیا جاتا ہے. کیسے؟ 40 دن تک وہ نطفے کی حالت میں ہوتا ہے. ثم یکون علقہ مثل ذلک پھر 40 دن تک علقہ کی صورت میں وہ ماں کے پیٹ میں رہتا ہے. ثم یکون مضغہ مثل ذلک پھر 40 دن تک مضغہ کی صورت میں ماں کے پیٹ میں وہ رہتا ہے. نطفہ، علقہ، مضغہ، یہ تین حالتیں ہیں. نطفہ منی کی صورت میں جب جا کے وہ ماں کے رحم میں رکتا ہے عورت کے رحم میں رکتا ہے نطفہ نطفے کی شکل میں ہوتا ہے. علقہ جمع ہوا خون جمع ہوا خون. مضغہ گوشت کا لوتھڑا. یہ تین حالتیں منی اس کے بعد علقہ بنتا ہے اس کے بعد جب ٹھہر جائے رحم میں تو اس کو علقہ کہتے ہیں. تو وہ جمع و خون ہوتا ہے نطفہ علقہ مضغہ تین حالتیں ہیں. پھر کہا کہ ثم یرسل الیہ الملک پھر اس کے پاس فرشتہ بھیجا جاتا ہے فینفق فیہ الروح وہ فرشتہ اس مضغہ میں روح پھونکتا ہے ویؤمر بأربع کلمات اور 4 کلمات کے لکھنے کا اس فرشتے کو حکم ہوتا ہے بکتب رزقه واجله وعمله وشقی او سعید اس کے رزق کا اس کی عمر کا اس کے عمل کا اور اس کے شقی یا سعید جنتی یا جہنمی ہونے کا معاملہ لکھا جاتا ہے اس فرشتے کو حکم ہوتا ہے. فواللہ الذی لا الہ غیرہ تو ذات کی قسم جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ان احدکم لیعمل بعمل اہل الجنت حتی ما یکون بینہ وبینہا الا ذراع اس ذات کی قسم جس کے بغیر کوئی جس کے سوا کوئی معبود نہیں تم میں سے کسی کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ جنت والے عمل کرتا ہے لیکن جنت والے اعمال کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے لیکن فیسبق علیہ الکتاب تو اس پر اللہ کا لکھا غالب آتا ہے فیعمل بعمل اہل النار تو وہ جہنمیوں کے اعمال کرنے لگتا ہے
فَيَدْخُلُهَا اور جہنم میں داخل ہو جاتا ہے. وَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ اور تم میں سے کوئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ جہنمیوں کے اعمال کرتا رہتا ہے. حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان بس ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے. فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ تو اللہ کا لکھا اس پر غالب آتا ہے. فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَيَدْخُلُهَا اور وہ جنت والے اعمال کرنے لگتا ہے اور جنت میں چلا جاتا ہے. رواہ البخاری و مسلم اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. یہ حدیث اصل ہے تقدیر کے باب میں. اس میں دو چیزیں بتائی گئی ہیں، ایک تخلیق، دوسرے تقدیر. اللہ رب العالمین انسان کو ماں کے پیٹ میں بناتا ہے مختلف حالات میں، ایک حال سے دوسرے حال میں بدلتا رہتا ہے. اس میں انسان کا کوئی اختیار نہیں ہوتا ہے، اللہ جس حال میں چاہتا ہے انسان کو ڈھالتا ہے، جسمانی اعتبار سے بھی، دنیوی اعتبار سے بھی. جیسے ماں کے پیٹ میں اس کا اختیار نہیں ہوتا ہے، اسی طرح سے دنیا میں بھی اس پر جو حالات آتے ہیں، راحت، تکلیف، بیماری وغیرہ، یہ بھی اللہ کے فیصلے سے آتے ہیں. لیکن انسان اللہ رب العالمین کے آگے مجبور بے بس نہیں ہے کہ اس کا کوئی اختیار نہ ہو، بلکہ انسان کو دنیا میں ایک محدود اختیار اللہ نے دیا ہے. اسی اختیار کی بنیاد پر وہ سوچتا ہے، فیصلہ کرتا ہے، بولتا ہے، عمل کرتا ہے، اور اسی اختیار میں اس کا امتحان ہے کہ اس نے نیت صحیح کی یا غلط، اس نے بات صحیح کی یا غلط، اور جو طاقت اللہ نے اس کو دی تھی عمل کی، اس کو صحیح استعمال کیا یا غلط. لیکن چونکہ انسان کے سوچنے کی، بولنے کی اور عمل کرنے کی صلاحیت اللہ کی دی ہوئی ہے، اس اعتبار سے انسان کا اور انسان سے نکلنے والے اقوال و افعال تمام کا خالق اللہ ہے. انسان کا خالق کون؟ انسان کا خالق کون؟ اللہ. اور انسان جو بات کرتا ہے، انسان خود مخلوق ہے کہ خالق؟ مخلوق ہے. انسان کی بات مخلوق ہے کہ خالق؟ مخلوق. اس کا عمل؟ مخلوق. تو انسان چونکہ اللہ کی مخلوق ہے، لہذا انسان سے نکلنے والے اقوال و افعال، حتیٰ کہ اس کے قلب کے اعمال بھی سب کس کی مخلوق ہیں؟ اگر اللہ زبان نہیں دیتا تو بولتا نہیں، اگر دل نہیں دیتا تو سوچتا نہیں، بدن نہیں دیتا تو عمل نہیں کرتا. لہذا انسان کو اللہ نے یہ سب کچھ دیا ہے، اس لیے وہ عمل کرتا ہے. اس اعتبار سے انسان کے اعمال بھی کس کی مخلوق ہیں؟ اللہ کی. یہ بات یاد رکھنا چاہیے. واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ نے تم کو بھی بنایا اور تمہارے اعمال کا بھی اللہ خالق ہے، کیونکہ تمہارا خالق اللہ ہے، تو تم سے بننے والی چیز بھی مخلوق ہوگی. کس کی؟ اللہ کی. اس حدیث میں بتایا گیا کہ انسان کے تینوں ادوار ہوتے ہیں، اور اس کے لیے کتنے کتنے دن؟ اربعین، 40 دن کا وقت ہوتا ہے. 40 40 40 کل ملا کے کتنے ہوئے؟ 120، یعنی کتنے مہینے؟ ہاں، 4 مہینے. اس میں دلیل اس کی ہے؟ نہیں ہے. کس کی؟ آپ کو معلوم ہے. اس طرح سے کوئی دلیل نہ 40 دن کی ہے، نہ 4 مہینے کی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ماں کے پیٹ میں ہے، جب اس پر شریعت نہیں تھی، اس کے لیے ہم کو اس کے لیے دلیل لینے کی ضرورت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے یہ استدلال نہیں کیا، نہ صحابہ نے کیا، لہذا ہم بھی اس سے وہ استدلال نہیں کریں گے کہ دین کا علم سیکھنے کے لیے یا اپنی اصلاح کے لیے 40 دن یا 4 مہینے چاہیے. اگر ایسا ہوتا تو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے یہ حدیث بتائی، آپ بھی تعلیم و تربیت کے لیے اس کو بنیاد بناتے ہیں. آپ نے ایسا کیا نہیں. صحابی کہتے ہیں ہم آئے مدینہ میں، رکے 20 دن تک. کتنا ہوا یہ؟ 40 کا آدھا. تو 20 دن رکے، آپ نے دیکھا ہم کو، گھر والوں کی یاد آ رہی، ہم کو کہا کون کون ہے تمہارے گھر میں، ہم نے بتایا فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں. آپ نے دیکھا ہم کو گھر والوں کی بہت یاد آ رہی، آپ نے کہا جاؤ گھر والوں کے پاس اور ان کو سکھاؤ. تو کورس پورا ہوا، ہاں 20 دن میں واپس.
अगर इस तरह की मशरूयत कोई होती तो आप वापस भेजते नहीं, वापस जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा, बीमार पड़ जाएगा, कुछ नहीं। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि ये तख्लीकी एतबार से है, तशरीई एतबार से नहीं। तो इसके बाद आपने फरमाया कि फिर फरिश्ता आता है, रूह फूंकता है। तो माँ के पेट में रूह कब आती है? 4 महीने के बाद। तब तक वो गोश्त का लोथड़ा होता है, उसमें रूह नहीं होती है। 4 महीने मुकम्मल होने के बाद उसमें रूह फूंकी जाती है। रूह ऑटोमेटिक आती है? नहीं। कौन फूंकता है? फरिश्ता। किसके हुक्म से? अल्लाह के हुक्म से। तो रूह पहले से बनी हुई है, आलम अरवाह में रूह थी। वो फरिश्ता पैदा नहीं करता है रूह, वो अल्लाह की उसको क्या करता है, उसमें डाल देता है, जिस्म में फूंक देता है। फिर उसी वक्त फरिश्ते को 4 चीज़ों के लिखने का हुक्म होता है। ये तकदीर उम्री है, पूरी उम्र के बारे में एक चीज़ बताई जाती है और वो लिख दी जाती है। 4 चीज़ें क्या हैं? बिकत भी रिज़्क़ी ही, उसका रिज्क क्या खाएगा, क्या पिएगा, क्या पहनेगा, जो उसकी दुनिया की मनफ़ात की चीज़ें हैं वो सारी की सारी उसका रिज्क, सब कुछ उसको उसका लिखा जाता है कि वो क्या हासिल करेगा। बिकत भी रिज्क ही, वह अजल ही, कितना जिएगा, उसकी उम्र कितनी होगी। वह अमल ही, दुनिया में क्या करेगा, वो डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, आलिम बनेगा, अच्छे काम करेगा, बुरे काम करेगा, गुनाह करेगा, नेकी करेगा, क्या करेगा, लिखा जाता है। वह शकीउन औ सईद, ये जन्नत में जाएगा कि जहन्नम में जाएगा, कामयाब होगा कि नाकाम होगा, सईद कामयाब, शकी नाकाम, ये लिखा जाता है। कब? माँ के पेट में बच्चा होता है। तकदीर का ये मसला है, ये असल है इसमें। फिर आगे आपने बयान किया कि उस ज़ात की कसम जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, इसमें कसम खाने की किसी अहम बात के बताते वक्त में एक इंसान अल्लाह की कसम खा के बता सकता है, जब ताकीद उसमें मतलूब हो, सुनने वालों के लिए ये हो कि बहुत अहम बात है और बहुत यकीन के साथ बोली जा रही है कसम खा के। उस ज़ात की कसम जिसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। एक आदमी ऐसा होता है कि वो ज़िंदगी भर जन्नती अमाल करता रहता है और जन्नत और उसके दरमियान एक हाथ का फासला रहता है, लेकिन फिर वो ऐसा अमल करता है कि फिर जहन्नम में चला जाता है। और एक आदमी जहन्नमी अमाल करता है ज़िंदगी भर, उसके और जहन्नम के दरमियान एक हाथ फासला रह जाता है, लेकिन फिर जन्नती अमाल करके जन्नत में चला जाता है। और एक रिवायत में इसमें ज़्यादती है, वो इन्नमल अमालु बिल ख़वातीन, अमाल का मदार खात्मे पर है। इस हदीस से शुबा ये पैदा होता है कि हम मजबूर हैं, सब लिख दिया जा चुका है और हम कुछ भी करें आखिर में होगा वही जो तय किया है। याद रखें, तकदीर के अकीदे में बहुत लोग गुमराह हुए। तकदीर अल्लाह का राज है जिसको अल्लाह के सिवा पूरी तरह कोई नहीं जानता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे पैदा होने से पहले जानता है हम क्या करें। अगर ये हम तस्लीम करें कि नहीं जानता है, हम करने के बाद मालूम पड़ता है, तो उसका इल्म नाक़िस है। क्या आप ये मानते हैं? नहीं। अल्लाह वो है जिसको पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर सब मालूम है। लिहाजा आप और मैं क्या करेंगे? अब दो ऑप्शन मानने के, या तो आदमी ये माने कि अल्लाह को नहीं मालूम क्या होने वाला है, या फिर ये माने कि जो भी होने वाला है अल्लाह को सब मालूम है। तो कौन सा अकीदा ज़्यादा आपको अच्छा लगता है, ऐबदार या वाकई कमाल इल्म? क्योंकि ना जानना क्या है, नाक़िस इल्म है। जब अल्लाह जानता था तभी तो अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा का तज़किरा तौरात में कर दिया। क्या होने वाला मालूम है, क़यामत की निशानियाँ बता दी, तो अल्लाह को मालूम है। तो अल्लाह ताला को जो मालूम है अल्लाह ताला ने उसको लिखा है। अल्लाह को मालूम है ये क्या करेगा,
ये नहीं कि अल्लाह ताला ने ज़बरदस्ती रोबोट की तरह उसको प्रोग्राम कर दिया है कि चाहे कुछ भी हो वो वही करेगा, ज़बरदस्ती जहन्नम की तरफ डाल दिया। अल्लाह ऐसा नहीं करता है। अल्लाह ताला ने इंसान को आज़ादी दी है, लेकिन इंसान उस आज़ादी के पाने के बाद क्या करेगा अल्लाह को मालूम है कि नहीं? जो मालूम हो वो लिखा है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो अल्लाह की तरफ से अल्लाह ने फैसला किया है ऐसा होगा। इसके लिए दुनिया में सेहत मिलेगी कि बीमारी, बहुत सारी चीज़ें हमारे बगैर बुलाए भी आ जाती हैं। तो वो बीमारी आई, तकलीफ़ आई, मुसीबत आई, अचानक से इंसान को फ़ायदा हुआ, सब कुछ करके भी नुकसान हुआ। ज़िंदगी में इंसान के साथ जो कुछ होता है उसमें हर चीज़ में अल्लाह का दखल होता है। जो अल्लाह ताला देता है वो मिलता है, जो नहीं देता है वो नहीं मिलता है। अल्लाह ताला इंसान की कोशिश पर देता है, लेकिन कभी बग़ैर कोशिश के भी देता है और कोशिश के बावजूद नहीं भी देता। होता कि नहीं? तो हमारा तजुर्बा है, इसके लिए आपको PhD करने की ज़रूरत है। कोशिश करके मिलता, कभी नहीं भी मिलता, कभी बग़ैर कोशिश के भी मिल जाता है, कभी कोशिश करके मिलता है। तीनों हालतें हैं। कैसे मिलता है? अल्लाह ताला की अता से मिलता है। तो कायनात में अल्लाह के फैसले नाफिज होते हैं, तो इंसान के साथ जो कुछ होता बिकत पे रिज्क ही, उसको रिज्क मिलेगा दुनिया में। अल्लाह ताला देता है तब मिलता है। तो इंसान के ऊपर जो भी फैसले अल्लाह के आते हैं, वो सारी चीज़ें उसके साथ क्या होगा, वो क्या करेगा, कैसा है, सब लिख दिया जाता है। तो अल्लाह को सब कुछ पहले से मालूम है। अब दो चीज़ें हैं, एक लोगों का मुशाहदा और दूसरे अल्लाह का इल्म साबिक। लोग देखते एक आदमी को, कितना नेक आदमी है, काश कि हम भी इस जैसे होते। वह आदमी ज़िंदगी भर नेक होता है और अचानक आखिरी वक्त में उसका जहन ख़राब हो जाता है, किसी बिदाती के पीछे पड़ जाता है या इस्लाम से मुर्तद हो जाता है दुनियावी मसाइल की वजह से। तो ज़िंदगी भर वो दीनदार था, लेकिन आखिरी वक्त में या तो मुर्तद हो जाता है या फिर गुनाहगार होके मरता है, शराबी और न जाने क्या हो जाता है, बिदाती हो जाता है। तो लोग ये देखते थे उसको कि ये तो अच्छा आदमी है, और किसी से पूछा जाए कैसा आदमी है ये, काश कि इस जैसी ज़िंदगी, इस जैसी मौत हमको मिले, आदमी कह सकता है ये तो कभी गुमराह हो ही नहीं सकता। लेकिन अल्लाह के इल्म में होता है कि नहीं, आगे जाके ये कुछ ऐसा करने वाला है कि ये जहन्नमी बन जाएगा। तो अगर अल्लाह का फैसला उनको बोला जाए नहीं, जानने वाला कहे ये जहन्नमी है, कोई मानेगा उसको नहीं, क्योंकि उसके सामने वो नहीं है जो आगे करने वाला है। तो अल्लाह का लिखा गालिब आता है, यानी बंदों के मुशाहदे पर गालिब क्या आता है? अल्लाह का इल्म। अल्लाह के इल्म से तुम जीत नहीं सकते। तुम्हारा तजर्बा, तुम्हारा मुशाहदा, तुम्हारा प्रिडिक्शन अल्लाह के इल्म से आगे जा सकता नहीं। तो अल्लाह का लिखा वही गालिब आता है, यानी वही होता है जो अल्लाह ने लिखा है। वो कभी अल्लाह को मिटा के चेंज करना कि अल्लाह से जानने में गलती हुई, ऐसा कभी होता नहीं कि बंदे के बारे में अल्लाह ने एक लिख दिया, बंदा दूसरा कुछ कर रहा है, ऐसा कभी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह का इल्म क्या है? कामिल। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि बंदा चारा नमाज पढ़ने, लेकिन लिखा हुआ है कि नमाज नहीं पढ़ेगा तो ज़बरदस्ती जा रहा है, ऐसा पाँव उठा रहा, उठ रही नहीं नमाज के लिए उसके, ऐसा होता है नहीं। दुनिया में कोई आदमी ऐसा नहीं जो कहे कि मैं नमाज के लिए पाँव उठाना चाह रहा, उठ रही नहीं मेरे। होता कोई ऐसा? सुबहानअल्लाह बोलना चाह रहा, ज़ुबान नहीं खुल रही ऐसी। क्यों? लिखा हुआ अल्लाह के पास कि नहीं बोलेगा ये। अल्लाह ताला ऐसा नहीं है। अल्लाह ने बंदों को आज़ादी दी है अमल की, लेकिन अल्लाह जानता है ये क्या करेगा। इसलिए इतना मानना काफ़ी है, अल्लाह सब कुछ जानता है। जो जानता है उसको अल्लाह ने क्या कर दिया है? लिख दिया है। और अल्लाह ताला जो चाहता है करता है। कायनात में मशीयत किसकी चलती है? अल्लाह की। फिरौन ने कुछ चाहा, अल्लाह ने कुछ चाहा। मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करना चाहा, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको बचाना चाहा। तो चाहना किसका बाकी रहता है, कामयाब होता है?
کس کا؟ اللہ کا. یہ تقدیر ہے کہ کائنات میں اللہ ہی کی مشیت چلتی ہے. اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے, جو نہیں چاہتا ہے وہ نہیں ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ اللہ ایک چاہے اور کچھ اور ہو جائے, یا اللہ کچھ نہ چاہے اور وہ ہو جائے, ایسا نہیں ہوتا ہے. ایک نیکی کرنے والے کو نیکی کا موقع اللہ کے موقع دینے سے ملتا ہے, اور گناہ کرنے والے کو گناہ کا موقع اللہ کے موقع دینے سے ہوتا ہے. اللہ وہ پسند کرتا نہیں, چھوٹ ہے کرو, اللہ کی طرف سے عمل کرنے کی دنیا میں چھوٹ ہوتی ہے. لیکن جو آدمی عمل کرتا ہے, بدن کس کا دیا ہوا ہے, تو اس اعتبار سے اس کے اعمال کا خالق کون ہے؟ کیونکہ اس کا خالق کون ہے, سمجھ میں آ رہی بات؟ کہ انسان کے سارے اعمال کا خالق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. لیکن اعمال کرنے والا کون ہے؟ سمجھ میں آ رہی بات؟ فرق یاد رہے گا کہ انسان کو پیدا اللہ نے کیا ہے, لہذا انسان کے سارے اعمال بھی مخلوق ہیں, اور وہ کس کی مخلوق ہیں؟ لیکن عمل کرتا کون ہے؟ اسی لیے جنت بدلہ کس کے عمل کا ہے؟ اللہ کی یا بندے کے؟ جزاء بما کانوا یعملون. اللہ نے عمل کی نسبت کس کی طرف کی؟ عمل تیرا ہے, یہ تمہارے اعمال کا بدلہ ہے. جزاء بما کانوا یعملون, یہ بدلہ ہے ان کے اعمال کا. تو جنت ہو یا جہنم ہو, وہ کس کے عمل کا نتیجہ ہوتا ہے؟ بندے کے. لیکن بندے کو کس نے پیدا کیا اور اس کو عمل کی طاقت کس نے دی؟ اللہ نے. اب کوئی آدمی کہے پھر اللہ نے طاقت دی تو پھر اللہ ہی ذمہ دار ہے ہمارے گناہوں کا, نعوذ باللہ. کیا اللہ ہمارے گناہوں کا ذمہ دار ہے؟ اللہ پر ذمہ ہم لگا سکتے کہ تو نے ہم کو گناہ گار بنایا؟ نہیں. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, ہم نے انسان کو راستہ دکھا دیا ہے, اب چاہے تو وہ شکر گزار بن کے جیے یا چاہے تو ناشکرا بن کے جیے. تو دونوں میں سے چوائس کس کو بتایا اللہ نے؟ انسان. تو انسان کی چوائس ہے, چاہے تو وہ نیک بنے یا گناہگار بنے. وہ یہ نہیں کہہ سکتا میری چوائس ہی نہیں. کوئی آدمی ایسا ملا آپ کو ایسا, میں چن ہی نہیں سکتا, کوئی ملا ایسا نہیں. ہر آدمی تجربہ کرتا ہے کہ میں چن سکتا ہوں, ہر آدمی کی چوائس ہوتی ہے. یہ اس کا اپنا احساس بھی ہے, اور قرآن و سنت کی دلیل بھی اس بارے میں موجود ہے. لیکن انسان کو ارادہ کرنے کی طاقت کس نے دی؟ لہٰذا وہ ارادہ کرنے میں بھی کس کا محتاج ہے؟ اگر اللہ ہم کو توفیق نہیں دیتا تو ہم سے ارادہ نہیں کرتے. لہٰذا انسان آزاد ہے, اتنا آزاد نہیں کہ اللہ سے آگے بڑھ جائے, اور انسان کی صلاحیت محدود ہے, اتنی محدود نہیں کہ وہ ارادہ اور عمل نہ کر سکے. سمجھ میں آئی بات؟ انسان آزاد ہے, اتنا آزاد نہیں کہ اللہ تعالیٰ سے آگے ہو جائے. اللہ کی مشیت کے تابع ہے, لیکن اس کی بھی اپنی مشیت ہے. اللہ کے ارادے سے آگے انسان جا سکتا ہے, لیکن انسان کا اپنا ارادہ ہے کہ نہیں ہے؟ ہے. تو یہ ماننے کا نام تقدیر ہے. چار چیزیں ہیں. نمبر ایک, اللہ تعالیٰ کا علم اور اس کی کتابت. جو علم ہے اللہ کو لکھا اس نے, جو ہونے والا ہے سب لکھا, جو دینے والا ہے وہ سب لکھا. اور دوسرا, ساری چیزیں کس نے پیدا کی؟ اللہ نے. اور اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ یہ چار چیزیں ہیں. تو اس حدیث میں کوئی یہ نہ سمجھے کہ انسان کا اپنے تو سب لکھ دیے ہیں, پھر کیا کرنے کا عمل, یعنی ہم جو بھی کر رہے ہیں وہ سب پروگرامڈ ہے, ایسا نہیں ہے. انسان عمل کا مکلف ہے, اور اس کے پاس عمل کی صلاحیت ہے. ارادہ اور عمل, قول اور عمل, ان سب کی صلاحیت اللہ نے اس کو دی ہے, اور اس کی بنیاد پر وہ عمل کرتا ہے. تو حدیث میں جو آیا ہے کہ آدمی زندگی بھر نیک عمل کرتا ہے, آخر میں برا کرتا ہے اور جہنم میں چلا جاتا ہے. زندگی بھر برائی کرتا ہے, آخر میں آدمی اصلاح کرتا ہے, نیک عمل کر کے جنت میں چلا جاتا ہے. اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ کسی کے بارے میں حتمی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے, اس کو ہدایت نہیں مل سکتی ہے, یا فلاں کبھی گمراہ یا میں کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا.
कभी नहीं बोलना चाहिए। अल्लाह से दुआ मांगना चाहिए कि अल्लाह मुझको गुमराही से बचा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या दुआ करते थे, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, ऐ दिलों को उलटने पलटने वाले मेरे दिल को अपने दीन पर जमाए रख। इस हदीस का हासिल क्या है, इस हदीस का हासिल ये है कि एक इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के इल्म और फैसले पर एतमाद रखे और वो डरे भी कि कहीं मैं गलत ना करूँ, वो डरे कि कहीं ऐसा ना हो कि कल मेरा बुरा हो, अल्लाह से खैर मांगता रहे, और दूसरों के बारे में कभी नाउमीद ना हो कि उसको हिदायत नहीं मिल सकती। अल्लाह जिसको चाहे हिदायत दे सकता है। आज किसी का बुरा है कल अच्छा हो सकता है, आज किसी का अच्छा है कल बुरा हो सकता है। इसीलिए बाद सहाबा ने कहा कि जो ज़िंदा है वो फितने में है, लिहाजा जो दुनिया से चले गए खैर के साथ आखिर तक अच्छे रहें उनकी पैरवी करो। समझ में आई बात। आज कितने होते हैं, ये तो ज़बरदस्त है एकदम, एक वक्त के बाद मालूम पड़ता है ज़बरदस्त बहुत ख़तरनाक ज़बरदस्त है। कितने लोगों के बारे में लोग बोलते ना, वाकई उसकी बात तो बहुत ज़बरदस्त है, बाद में मालूम पड़ता है कि वो एकदम गुमराह हो गया। क्यों? क्योंकि शोहरत हज़म करना भी एक बहुत बड़ी चीज़ है। बाज़ औक़ात आदमी देखता है कि YouTube पे मेरे लाइक करने वाले बहुत हो गए, मिलियन बिलियन हो गए मेरे, उसके बाद उसके जहन में क्या आता, जैसे फिरौन के जहन में आया ना रब्बुकुमुल आला, उसके जहन में आता सब मैं जो करूँ वो सही, फिर वो जो उल्टा पुल्टा करने लगता है सब लोग बोलते हैं हम नहीं समझे थे कि ऐसा करेगा, और लोग बदजन हो जाते हैं, गुमराह हो जाता आदमी। लिहाजा किसी पर इतना एतमाद भी नहीं करना चाहिए। हाँ, जो हमारे असलाफ हैं, हम जो बोलते हैं सलफ, सलफ क्यों बोलते हैं, खैर के साथ चले गए वो बन, अब गुमराह होने वाले हो गया उनका सब, वो अच्छे हाल में चले गए। हाँ, जो बाकी हैं उनका मामला अभी भी मुअल्लक है, कल क्या होगा मालूम नहीं। लिहाजा सलफ असल हैं हमारे लिए, अगरचे हम आज हमारे उलमा से इस्तिफादा करते हैं, लेकिन हमारे असल कौन हैं, सलफ, जो उनके रास्ते पर हैं उनसे हम इस्तिफादा करते हैं, वो पक्के हैं हमारे, तो उनको देखकर बाद वालों को जांचा जाएगा, याद रखें इसको। तो इस हदीस से तकदीर के बारे में कुछ बातें मालूम हुई, और इससे मालूम हुआ कि इंसान की पैदाइश के वक्त ही सब कुछ लिख दिया जाता है, लिहाजा इंसान को रिज्क के लिए अपनी आखिर बर्बाद नहीं करना चाहिए। जो रिज्क उसको मिलना है वो मिल के रहेगा, उसके लिए नमाज़ों को बर्बाद करना, उसके लिए हराम रास्ते अपनाना नादानी है। अल्लाह देने वाला है, आदमी सही रास्ता अपना है। तो तकदीर का फ़ायदा ये है कि एक आदमी में एतमाद आता है कि अल्लाह ने जो लिखा है मेरे साथ वही होगा, अल्लाह पर भरोसा, अल्लाह से मदद मांगो। आदमी ज़िंदगी में एतमाद के साथ अल्लाह पर तवक्कुल के साथ ज़िंदगी गुजारता है। हदीस नंबर 5, इसमें बहुत सारी और भी बातें हैं लेकिन इंशाल्लाह तफसील से कभी हम सिलसिला जारी करके अरबईन का इंशाल्लाह देखें, आज एक दिन में हमको सब निपटना है। नंबर 5, अमल की मकबूलियत, अमल की कबूलियत का कायदा और बिदअत की बुराई। अन उम्मिल मुमिनीन उम्मे अब्दिल्लाह आयशा रदियल्लाहु अन्हा قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد। أم المؤمنين مسلمانوں کی ماں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں کیا ہیں, مسلمانوں کی ماں ہیں। عن أم المؤمنين أم عبد الله, ان کی کنیت کیا ہے, أم عبد الله, یہ عبداللہ ابن زبیر کی وجہ سے ان کی کنیت ہے, उनका कोई बेटा नहीं था जिसका नाम अब्दुल्ला हो। तो उम्मे अब्दुल्लाह आयशा रदी अल्लाह तआला फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैस मिन्हु फहुव रद्द, जो हमारे इस दीन में, हमारे इस अम्र में कोई ऐसी चीज़ ईजाद करें जो उसमें नहीं थी तो वो रद्द हो जाएगी, वो मरदूद है। इसको बुखारी मुस्लिम ने रिवायत किया है, और मुस्लिम की रिवायत के अल्फाज हैं, मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुव रद्द, जो शख्स ऐसा काम करे जिसके करने को हमने नहीं कहा है तो वो रद्द हो जाएगा। तो ये हदीस असल है बिदअत की तरदीद में, दीन में बहुत बुरी चीज़ क्या है, बिदअत। इस हदीस में असल है
बुनियादी तालीम है बिदात की बुराई की और उसके रद्द की बुनियादी दलील ये है। अक्सर बिदाती ये कहते हैं कि बिदात मना कहाँ है, इस हदीस में मना की दलील है। क्या मना है? ऐसा कोई काम मत करो जो पहले से दीन में नहीं था, ऐसा कोई काम मत करो जिसके करने का हुक्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दिया है, अगर तुम करोगे वो रद्द हो जाएगा। रद्द क्यों हुआ? कबूल नहीं हुआ। अच्छा होता, अल्लाह नेकी को रद्द नहीं करता है, वो नेकी नहीं है, इसीलिए रद्द कर दिया। तो बिदात नेकी नहीं है। समझ में आई बात? मना कहाँ है? इन दोनों हदीसों में। जो भी ऐसा अमल करे जिसके करने का हमने हुक्म नहीं दिया। अब इस हदीस में उलमा ने कहा दो बातें हैं। पहली हदीस उस आदमी के बारे में है जो बिदात ईजाद करे, दूसरी हदीस उसके बारे में है जो उस ईजाद की बिदात पर अमल करे। तो कोई ये नहीं कह सकता मैं थोड़ी ईजाद किया, हदीस उसके बारे में जो हमारे दीन में कुछ नया निकाले वो रद्द है, उसका रद्द होगा मेरा नहीं। इसमें क्या है? अगली हदीस में क्या है? जो ऐसा काम करे जो हमने करने के लिए नहीं कहा वो रद्द हो जाएगा। चाहे अकीदे का बाब हो, पहली हदीस में अकीदा भी आता है। जो हमारे दीन में कोई ऐसा अकीदा ईजाद करें जो उसमें नहीं था वो रद्द हो जाएगा, वो अकीदा वो फ़लसफ़ा मकबूल नहीं। जो हमारे इस दीन में कोई ऐसा कौल ईजाद करे जो नहीं था वो रद्द हो जाएगा, ऐसी इबादत ईजाद करे जो नहीं थी रद्द हो जाएगी, ऐसा काम करे जो हमने करने के लिए कहा नहीं तो रद्द हो जाएगा। तो जो आदमी बिदात पर अमल करता है उसको दलील देनी पड़ेगी ये दीन में है तो सही है नहीं तो नहीं है। ये करने के लिए कहा है कौन दलील देगा? जो कर रहा है। बिदाती से पूछा जाएगा दो सवाल, क्या ये दीन में है? अगर वो कहे है तो दलील लाओ, साबित करो कि दीन में है, अगर है तो मकबूल, नहीं तो नहीं। क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने के लिए कहा है? हाँ तो करो, नहीं तो नहीं। तो दलील वो देगा जो बिदात ईजाद कर रहा है, उसके दीन में होने की दलील उसको देनी पड़ेगी, और उसका हुक्म है इसकी दलील, ऐसा करने को कहा है इसकी दलील उसको देनी पड़ेगी, ना कि वो जो मना कर रहा है। तो इस हदीस से असल मालूम होती है हर वो इबादत मर्दूद है जिसकी बुनियाद दीन में ना हो, जिसकी दलील दीन में ना हो, जिसका अमल या हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना दिया हो। उलमा ने कहा कि इसमें मालैसा मिन्हु, जो इसमें से नहीं है, इससे मालूम होता है कि इज्तिहाद से साबित होने वाले अहकाम मर्दूद नहीं हैं। क्यों? इसलिए कि इज्तिहाद दीन के अहकाम ही में से निकाला जाता है। नए नए मसाइल आते हैं मुसलमानों के लिए, क़ुरान और सुन्नत में गौर करके एक आलिम उनका फ़ैसला देता है, ब्लड डोनेशन से लेके किडनी ट्रांसप्लांट से लेके और भी कई मसाइल, भंग है कि नहीं जायज़, या इसी तरह से ब्राउन शुगर या गर्द वगैरह जो इस्तेमाल करते हैं उसका क्या हुक्म है, कई अहकाम उलमा देते हैं। बताओ कुरान में किधर लिखा हुआ है भंग हराम है, या हदीस में कहाँ हराम है? तो कुरान और सुन्नत में गौर करके उलमा उसमें से अहकाम का इस्तेमाल करके बताते हैं ये बिदात है नहीं, क्योंकि हदीस में क्या है? मालैसा मिन्हु, जो इसमें से नहीं निकलता है। तो इसमें से अगर इस्तेमाल किया जाए तो मर्दूद नहीं होगा, बशर्ते कि वो इस्तेमाल सही हो, अगर इस्तेमाल गलत है तो वो कबूल भी नहीं किया जाएगा, उसको इश्तिहादी ख़ता कहेंगे, और ख़ता की पैरवी की जाती है नहीं। रब्बना ला तुआखिदना इन नसीना अव अख्ताना, तो ख़ता जो है उस बारे में अल्लाह से दुआ क्या हो रही है कि अल्लाह हमारी पकड़ मत कर। तो मालूम है कि ख़ता मतलूब चीज़ नहीं है, वरना उस पर अल्लाह से पकड़ की हिफाजत की दुआ क्यों होती? तो मालूम कि वो मतलूब चीज़ नहीं है, ख़ता की पैरवी नहीं की जाएगी, ना ज़बरदस्ती ख़ता आदमी करेगा, वो ख़ता नहीं फिर गुनाह हो जाएगा। हाँ, ख़ता क्या है? एक इंसान गलती कर जाए उसकी नियत ना हो, तो मुज्तहिद की ख़ता की पैरवी करना
ये सही नहीं है, जबकि आदमी को मालूम हो कि खता है। तो याद रखें कि इस हदीस में दलील है इस बात की कि बिदात दीन में मरदूद हैं। बाद लोग कहते हैं कि पंखे चलाना, प्लेन में बैठना और गाड़ी चलाना सब बिदात है, फिर मत करो। अम्र दो किस्म के हैं, एक दीनी उमूर, दूसरे दुनियावी उमूर। दीनी उमूर में हर चीज़ ममनू है सिवाय उसकी जिसकी दलील हो, दुनियावी उमूर में हर वो चीज़ जायज़ है सिवाय उसके जिसकी ममानियत की दलील हो। दोनों याद रखिए, एक चीज़ दीनी उमूर है, दूसरे दुनियावी उमूर, दोनों अलग हैं। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा पौधे उगाने के लिए अमल करते थे, उस वक्त में आपने कहा था कि ऐसा ना करो तो अच्छा, उन्होंने छोड़ दिया, उसको छोड़ दिया, पैदावार कम हो गई। आपसे बताया गया कि पैदावार आपने ऐसा कहा था तो कम हो गई, तो आपने कहा कि मैंने तो बस अपनी राय से बात कही थी, तो तुम मेरी राय ही को पकड़ ना लिया करो, इसलिए कि तुम अपनी दुनिया के अम्र को ज़्यादा जानते हो। तो टेक्नोलॉजी, खेती बाड़ी, ये क्या है, दुनियावी चीज़ें हैं। इसमें अंतुम अलमु भी अम्र दुनिया को, तुम अपनी दुनिया के मामले को ज़्यादा जानते हो। तो आपने बताया दुनिया का एक मामला होता है, उसमें तुम आज़ाद हो। ये कौन सा अम्र है, अम्रीना, अपनी तरफ नस्बत दी, दुनिया की तरफ नहीं। क्या कहा, मन अहदथा फी अम्रिना हादा, हमारे इस मामले में, इस दीन में जो कोई नई चीज़ निकाले, जो नई थी इसमें, तो क्या हो जाएगी,